हानिका नाम टिफिन बॉक्स का रहस्य। अर्जुन एक होशियार और प्यारा डॉग था जो स्कूल जाता था। उसकी मम्मी हर दिन उसके टिफिन में लजीज खाना देती थी। लेकिन अचानक एक दिन उसका टिफिन गायब हो गया। पहले तो अर्जुन को लगा कि उसने कहीं रख दिया होगा, लेकिन जब रोज उसका टिफिन गायब होने लगा तब उसे शक हुआ। अर्जुन ने टिफिन बॉक्स में एक छोटा कैमरा छुपा दिया। अगली सुबह फुटेज देखकर उसकी आंखें खुली की खुली रह गईं। टिफिन चोरी करने वाला कोई और नहीं बल्कि एक छोटी सी एलियन कैट थी। लेकिन गुस्से की जगह अर्जुन ने उससे दोस्ती कर ली। दोनों साथ खाना खाने लगे और फिर उन्होंने मिलकर एक मजेदार फूड ब्लॉग शुरू किया, गैलेक्सी का स्वाद। अब अर्जुन का टिफिन कोई नहीं चुराता, क्योंकि वो और एलियन मिलकर पूरे यूनिवर्स को धरती के खाने का स्वाद चखा रहे हैं।